ये बगैर अंडे वाला। और ओके, ये मैंने ये टेक्निक यूज़ किया, आप देख सकते हैं, जो कि बहुत सीक्रेट है। सिर्फ उसकी जूती दिखाएंगे इसमें। अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे गाइस, उम्मीद आप सब ठीक ठाक और खैरियत से होंगे। तो यार अभी बाज़ार से गुजरा तो मुहर्रम की वजह से पूरा बाज़ार बंद है, तो मुझे कुछ अजीब सा लग रहा था। फिर मैं और मेरा एक दोस्त, जो कि बहुत सीक्रेट है, सिर्फ उसकी जूती दिखाएंगे इसमें। और फिर डिसाइड किया क्यों ना एक जूस पिया जाए तो बेहतर होगा। तो वो कहते यार मेरी वीडियो नहीं बनाना, वो शर्मा रहा है, शायद लड़की से भी ज़्यादा शर्मा रहा है। तो अभी जूस को एंजॉय करते और व्लॉग को आगे बढ़ाते। हमारे साथ रहिए। तो गाइस ये आप देख सकते हैं देसी माहौल, जो कि गांव का माहौल है, बहुत अच्छा है। वीआईपी लुक है, आप देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा लुक है। और यहाँ पे हम बैठते हैं बाहर, वॉक करके, देखे पसीना पसीना हो गए, तो वॉक करके यहाँ आते हैं हम और बैठते हैं, बातें करते हैं। कुछ यादें भी ताज़ा होती हैं क्योंकि हम पहले भी यहाँ आते रहते थे, अभी भी आते हैं, काफ़ी टाइम से हम आ रहे हैं। तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए, और हम आपको आगे भी दिखाएंगे कुछ भी कर सकते। यो अंडे वाला, यो बगैर अंडे वाला। और ओके, यो कृष्ण मोर्चा के वाच वहाँ सादा की लेबल की बहना अच्छी। तो गाइस यहाँ पे हम खाने लगे चिकन खारन सूप, क्योंकि मौसम बहुत अच्छा था, बारिश के मौसम में। ज़रूर तो नहीं पता होगा सरकार सर आवाज नूर का ना यार सवार से बराबर हो। इसमें किसने ये टेक्निक यूज़ किया है, आप देख सकते हैं। ये बारिश हो रही यार, और जूते को बचाने के लिए मैंने ये टेक्निक यूज़ किया, आप देख सकते हैं। शाबर डाले इसमें।